हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड चैनल। आप सबका स्वागत है। सो गाइस, दिवाली का माहौल आ चुका है। आप देख सकते हैं सब कितनी तैयारियां चल रही हैं। हर जगह इतनी भीड़, बाजार में सब कुछ, पैर रखने की जगह तक नहीं। देख सकते हैं कितनी अच्छी अच्छी तैयारियां, कितनी अच्छी अच्छी मूर्तियाँ, और खूब जोरों शोरों से तैयारी चल रही है। चल रहा है, रुक जा। आप देख सकते हैं इतने अच्छे अच्छे झूमर, और मैं आपको दिखाता हूँ। और बाजार में है बहुत ही भीड़। देख सकते हैं खूब तैयारियां दिवाली के अवसर पर। और मैं अभी आपको थोड़ी देर में अपना जो दुकानें हैं देख सकते हैं, जितनी शोर शोर तैयारियां, सब लोग, दिवाली का माहौल, तगड़ा माहौल। खूब जोरों से तैयारियां। आप चलते हैं। तो हम आ चुके हैं अब शॉपिंग करने वी मार्ट, और हम देख रहे हैं कपड़े दिवाली के लिए। तो अभी तक तो फिलहाल हमें कुछ पसंद नहीं आ रहा है। हम देख रहे हैं, ढूंढ रहे हैं कुछ मिल जाए अच्छा सा, देखते हैं। तो सो गाइस, हमें नहीं आया कुछ भी पसंद। अब हम जा रहे हैं नीचे। हमें कुछ भी पसंद नहीं आया। वो बच्चों का आया और देख के आए, हमें कुछ भी नहीं आया पसंद नित्या के लिए। तो हम कुछ बच्चों का देख लेते हैं। टॉप वॉप ले ले कोई, या नाइट सूट। सूरज ले ले टिफिन अपने लिए। टिफिन ले ले, टिफिन मुझे लग रहा है। मैं टिफिन क्या करूँगा? लंच के लिए। मैं लंच करता ही ना हूँ। घर का खाना हमारा अरे अपर अपर ही देख ले। चलो, हमने कर लिया है फाइनल अब जो नित्य के लिए। चलो अब नीचे चलते हैं, बिलिंग कराते हैं, घर चलते हैं। चल आजा। लाला हमें मिल चुके हैं। और चलो अब तू ले चल। अबे चल, अली वाले का चल रहा है। चलो चलो चलो, अली वाले का ना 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 चल। तो गाइस, हम आ चुके हैं ट्रेंड्स में। वो है का जेंट्स से ऊपर है। ये चाहिए अब जेंट्स पहनने का कोई नहीं कर सकता। हाँ भाई, लेनी है। बिन चिटर है ये। हाँ भाई, लेनी है तो बिन चिटर। पैसा बहुत है, ले लिए। तू चिंता मत करिए, जैकेट ले लिए भाई। देखो यहाँ पे टाइम वेस्ट कर रहे हैं, चल रहे हैं अपने उससे आ चुके हैं हम। आजा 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 आजा। सो गाइस, हम ट्रेंड से बाहर आ चुके हैं क्योंकि ट्रेंड में हम लुट जाते हैं। हमें ट्रेंड कतई पसंद नहीं आया। इस बार हम वापस आ गए। नहीं हो रहे यार, आजा। बारिश देख सकते हैं आप ट्रेंड की सकाई। और अब चलते हैं घर की तरफ। आप देख सकते हैं 2 दिन पहले दिवाली की रौनक, खूब रौनक है बाजार में। देख सकते हैं सब लाइट है, वाइट है, खूब रोशनी हो चुकी है हमारे पूरे शहर में। और बहुत ही अच्छा सीन। दिवाली के बाद अब 2 दिन रह गए हैं। तो चलते हैं घर की साइड। तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। बाय बाय।